Hello friends, welcome back to lecture series on unit number 12, that is applied biology and methods in biology. These two topics covers multiple techniques, and up to now we covered multiple techniques like separation techniques, molecular techniques and immunological techniques. We were discussing about genetic engineering, and in that we were discussing about the tools of genetic engineering. And before moving to the today's lecture, let me revise what we have studied in the last lecture. In the last lecture, we studied one of the important genetic engineering tool, that is a restriction endonuclease. This is the specific type of nuclease. And we discussed about what is meant by restriction endonuclease, from where we can obtain them, that is the source of restriction endonuclease. We discussed about the common properties of restriction endonucleases. Then we discussed about the nomenclature of restriction endonucleases. Then we discussed about the types and their characteristics. And we mainly focused on the type 2 restriction endonucleases, and how we can use them in the genetic engineering for obtaining the recombinant DNA, and in other cases how we can obtain type 2 restriction endonuclease that we studied the in the last lecture. Now let me introduce what we are going to study today. In this lecture we are going to complete some remaining tools of genetic engineering. These are the enzymes. Firstly, we will focus on DNA polymerases, and we'll discuss about different type of DNA polymerase, that is tag DNA polymerase, clinofragment of DNA polymerase, TDT type of polymerase. Then we'll discuss about the PNPs, polyribonucleotidyl phosphorylase. This is another enzyme which is we are going to discuss today. And finally, we'll discuss about reverse transcriptase. So these are the important enzymes we are covering in the today's lecture. So let's start the first enzyme, that is DNA polymerase, which is an important tool utilized in our genetic engineering. What are DNA polymerase that already we discussed in unit number 3, that is fundamental processes. DNA polymerase, as per the name, these are the enzymes which synthesize DNA by using dNTPs as a substrate, or they can carry out the polymerization of dNTPs when we provide dNTPs to the DNA polymerase. dNTPs, the second requirement we already discussed about the DNA polymerase, the great primer junction. When we provide these things along with some cofactors, now there is synthesis of DNA. DNA polymerases, they attach the dNTPs each other by using phosphoester bond. This process is called as polymerization process. And DNA polymerases, they carry out the synthesis of DNA in 5 prime to 3 prime direction. There is no any non-DNA polymerase which carry out the synthesis in opposite direction. So such enzymes which can carry out the polymerization of dNTPs to form a polymer of DNA or oligomer of DNA, such enzymes are called as DNA polymerases. DNA polymerases, they can be classified into different types based on the requirement, that is whether they use template or not. In general, DNA polymerase ko hum do alag alag categories mein rakh sakte hain. Ek template dependent DNA polymerase, jise kaam karne ke liye single stranded DNA ya RNA as a template lagta hai. Aur there is one DNA polymerase which is template independent DNA polymerase.
template dependent DNA polymerase on the basis of need of template, those DNA polymerase which use DNA as a template, these are called as DNA dependent DNA polymerases. So we'll take some examples of DNA dependent DNA polymerase in the today's lecture, even though we already discussed about what is this, what are these DNA dependent DNA polymerases. Mainly we are going to focus on those DNA dependent DNA polymerases which are utilized in recombinant DNA technology. Here we'll discuss about mainly TAC DNA polymerase. Then we'll discuss about cleano fragment of DNA polymerase. And we'll discuss about the other DNA polymerases. Then there is another kind of DNA polymerase which utilize RNA template but carry out the DNA synthesis. Such DNA polymerase which utilizes RNA template, they are known as RNA dependent DNA polymerase. इन्हें RNA dependent DNA polymerase कहा जाता है. One of the most important RNA dependent DNA polymerase we are going to discuss here is reverse transcriptase. So we'll discuss reverse transcriptase in detail in this lecture. So these are the two different kinds of template dependent DNA polymerases. But there are some DNA polymerase, they do not use the template. Without template, they carry out the polymerization of DNA. The best example is TDT. This is one of the most important template independent DNA polymerase. And it is the only known DNA polymerase which cannot utilize the template. By only using the nucleotides and the 3' OH, that is primer, TDT can synthesize the DNA. It can elongate or extend the DNA synthesis. Okay. So terminal deoxyribonucleotidyl transferase. So these are the types of DNA polymerases. Firstly, we'll discuss about template dependent DNA polymerase, which is utilized in many experiments of recombinant DNA technology, like in case of amplification of gene by using PCR. There is one important enzyme which is utilized, which is a template dependent DNA polymerase, is called as TAC DNA polymerase. So let's discuss about the TAC DNA polymerase. This TAC DNA polymerase is a type of DNA polymerase which actually DNA polymerase 1, as we know that in case of bacteria there are different types of DNA polymerases, like type 1 DNA polymerase or DNA polymerase 1, DNA polymerase 2 and 3. And there are some DNA polymerases which are helping in the repair, like DNA polymerase 4 and 5. In message, DNA polymerase 1, jo specifically Thermus aquaticus is bacteria se obtain kiya jata hai. Is DNA polymerase 1, jo Thermus aquaticus bacteria se obtain kiya gaya hai. This DNA polymerase 1 is called as TAC DNA polymerase. TAC DNA polymerase is the enzyme obtained from one hyperthermophilic bacteria. ऐसा बैक्टीरिया जो मोर देन 80 डिग्री सेल्सियस या अबाउट 100 डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम और ऑप्टिमम ग्रोथ कर सकता है, जो थर्मस एक्वाटिकस बैक्टीरिया जो हॉट स्प्रिंग्स में पाया जाता है, इस बैक्टीरिया से आइसोलेट किया गया डीएनए पॉलीमरेज 1 जो है, इसे कहा जाता है डीएनए पॉलीमरेज, दैट इज टैक डीएनए पॉलीमरेज. दिस टैक डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम हैज टू डिफरेंट एक्टिविटीज. Unlike the DNA polymerase 1 of E. coli, जैसे हमने डिस्कस किया था DNA polymerase 1, जो DNA polymerase 1 था E. coli से ऑप्टेन किया गया, जिसे हमने कॉर्नबर्ग एंजाइम कहा था. DNA polymerase 1 of E. coli, I'm not talking about the Thermus aquaticus bacteria DNA polymerase 1, we are mainly focusing on the DNA polymerase 1 of E. coli. DNA polymerase 1 जो E. coli से ऑप्टेन किया जाता है, इसके पास 5 प्राइम 3 प्राइम पॉलीमराइजेशन एक्टिविटी होती है, इसके पास
थ्री प्राइम फाइव प्राइम एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी होती है, और जो यूनिक एक्टिविटीज एंजाइम के पास होती है फाइव प्राइम थ्री प्राइम एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी, जो प्राइमर रिमूवल के लिए यूज की जाती है. सो दिस इज अबाउट द ई कोलाई डीएनए पॉलीमरेज वन. बट रिमेम्बर इन थर्मस एक्वेटिकस जो डीएनए पॉलीमरेज वन होता है, इन डीएनए पॉलीमरेज में जो थर्मस एक्वेटिकस से ऑप्टेन किया गया डीएनए पॉलीमरेज वन है, इसके पास फाइव प्राइम थ्री प्राइम पॉलीमरेज एक्टिविटी होती है और फाइव प्राइम थ्री प्राइम एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी भी होती है. लेकिन इस एंजाइम में थ्री प्राइम फाइव प्राइम एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी नहीं होती है. और हमने डिस्कस किया था थ्री प्राइम फाइव प्राइम एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी, दिस एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी समटाइम्स कॉल्ड एज प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी. इट मींस टैग डीएनए पॉलीमरेज के पास प्राइमर रिमूव करने वाली एक्टिविटी है फाइव प्राइम थ्री प्राइम एक्सोन्यूक्लियस, और डीएनए सिंथेसाइजिंग एक्टिविटी भी है फाइव प्राइम थ्री प्राइम पॉलीमरेज, बट प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी टैग डीएनए पॉलीमरेज के पास नहीं होती है. दिस इज एक्चुअली अ ड्रॉबैक ऑफ टैग डीएनए पॉलीमरेज ड्यू टू लैक ऑफ प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी. प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी ना होने के कारण टैग डीएनए पॉलीमरेज विल इंट्रोड्यूस मोर एरर ड्यूरिंग सिंथेसिस ऑफ डीएनए. मोर एरर मीन्स मेनली डीएनए पॉलीमरेज वन जो ई कोलाई का काम करता है, इससे ज्यादा एरर इंट्रोड्यूस हो सकते हैं इफ वी यूज टैग डीएनए पॉलीमरेज, बिकॉज इट डू नॉट हैव प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी. मोर देन अराउंड 100 times मोर एरर्स कैन बी इंट्रोड्यूस्ड इन द डीएनए व्हिच इज सिंथेसाइज्ड बाय टैग डीएनए पॉलीमरेज. अब एरर जो होता है अराउंड एक एक एरर 9000 न्यूक्लियोटाइड ऐड करने के बाद आता है. इफ वी यूज टैग डीएनए पॉलीमरेज द एरर रेट इज 9 1 in 9000, whereas in case of DNA polymerase 1 of E. coli, the error rate is very less. Okay, so this is because of lack of proofreading activity. Thermus aquaticus जो bacteria है, इस bacteria में high temperature पर growth करने की ability होती है. It is actually adapted to the high temperature environment. These are thermophiles. So ऐसे bacteria high temperature पर optimally growth कर सकते हैं. It means उनके जो एंजाइम्स है प्रोटीन्स है इनमें भी जो टेम्परेचर ऑप्टिमा होता है हाई टेम्परेचर होता है. सो डीएनए पॉलीमरेज वन जो थर्मस एक्वेटिकस से ऑप्टेन किया गया है, इट इज अ थर्मोस्टेबल एंजाइम. थर्मोस्टेबल एंजाइम जो एंजाइम की हाफ लाइफ पीरियड जो होती है मेनली 2 आवर्स है एट 94 डिग्री सेल्सियस. 94 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर यह एंजाइम 2 घंटे के लिए एक्टिवली काम कर सकता है, और 95 डिग्री सेल्सियस पर यह 40 मिनट तक एक्टिवली काम कर सकता है. इवन दिस एंजाइम कैन वर्क एक्टिवली एट 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर फॉर अबाउट 15 मिनट्स 15 मिनट तक यह अच्छे से काम कर सकता है. सो इट मींस दिस एंजाइम इज अ थर्मोस्टेबल एंजाइम. ओके, सो दिस थर्मोस्टेबल एंजाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल परफॉर्मिंग द पीसीआर. इनिशियली जो पीसीआर कैरिम्यूलिस ने 1984 में डेवलप किया था, इन्होंने ई कोलाई से ऑब्टेन किया गया क्लिनो फ्रैगमेंट यूज किया था. बट क्लिनो फ्रैगमेंट इज अ थर्मोलेबाइल एंजाइम. थर्मल इट मींस हीट इंक्रीज होने टेम्परेचर इंक्रीज होने के बाद हर एक साइकिल के बाद जो क्लिनो फ्रैगमेंट था डीएनए पॉलीमरेज वन था डीनेचर होता था. हर एक साइकिल को स्टार्ट करते समय बार बार आपको डीएनए पॉलीमरेज ऐड करना पड़ता था. लेकिन थर्मस एक्वेटिकस एंजाइम, सो थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से ऑप्टेन किया गया जो डीएनए पॉलीमरेज वन है टैग डीएनए पॉलीमरेज, इसने क्लिनो फ्रैगमेंट की जगह ली. इट इज यूटिलाइज्ड इन अ प्लेस ऑफ क्लिनो फ्रैगमेंट इन पीसीआर. दैट्स व्हाई पीसीआर बिकम ऑटोमेटेड. इट मींस देयर इज नो नीड हर एक साइकिल के बाद आपको क्लिनो फ्रैगमेंट जैसे टैग डीएनए पॉलीमरेज ऐड करने की जरूरत नहीं होती है. वंस यू ऐड द डीएनए पॉलीमरेज इन व्हाइल प्रिपेयरिंग द रिएक्शन मिक्सचर, there is no need to add DNA polymerase again and again after each and every cycle. That's why it is having very importance in the polymerase chain reaction. Now, what are the requirements of a thermostable enzyme that is tag DNA polymerase? Tag DNA polymerase को काम करने के लिए optimum temperature लगता है approximately 72 degree Celsius. But in an average, if we say it is around 70 to 80 degree Celsius.
ऑप्टिमम टेम्परेचर के साथ टैक्डेनी पॉलीमरेज को काम करने के लिए पोटेशियम या मैग्नीशियम 2+ आयंस जो कैटायंस, दीज आर दे एक्चुअली वर्किंग लाइक को फैक्टर एंड दे प्रमोट द एक्टिविटी ऑफ टैक्डेनी पॉलीमरेज इन डीएनए सिंथेसिस. नाउ व्हाट इज द एप्लीकेशन और रोल ऑफ टैक्डेनी पॉलीमरेज. टैक्डेनी पॉलीमरेज के पास और एक प्रॉपर्टी होती है, इट इज अ टेम्पलेट डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज. कंसिडर दिस इज द टेम्पलेट. For just understanding, we are writing the template in opposite orientation. It is a 3' 5' template. We know that for DNA synthesis, always the template is 3' 5' direction. And there is need of a primer also. Baki jo enzymes hote hain DNA polymerase enzymes, baki sabhi DNA polymerase enzyme ko template primer junction lagta hai, usi tarah tag DNA polymerase ko bhi template primer junction ki zarurat hoti hai. Once it recognizes the template primer junction, it continuously add the new nucleotides and can synthesize the DNA by taking information from the template. But at the end, it add extra adenine containing nucleotide as a 3' overhang. Single nucleotide ka ek nucleotide ka 3' overhang produce karne ki tendency tag DNA polymerase mein hoti hai. As it has a tendency to produce a extra 3' overhang having nucleotide A, this property of tag DNA polymerase product can be utilized for, we'll discuss, TA type of cloning. TA type of cloning method can be utilized or can be applied on the product of or amplified product of tag DNA polymerase. TA cloning kya hoti hai, hum aage chalke discuss karenge in a genomic library and mainly in the cDNA library. But just remember, tag DNA polymerase has a tendency to keep 3' overhang of single nucleotide, which is generally a adenine. Okay, tag DNA polymerase ka application mainly polymerase chain reaction ke dauran kiya jata, as it is heat stable enzyme. Once it is added in the PCR mix, there is no need to change the enzyme again and again. It can continuously work and carry out the DNA amplification in a polymerase chain reaction. So this is the most important enzyme utilized in a polymerase chain reaction. But remember, this enzyme has one drawback. Drawback kya hai? Jab bhi enzyme kaam karega, iska error rate zyada hoga. Jo product aapke paas aayega, usme zyada tar galti milengi. So in order to reduce the error rate reduce karne ke liye, aapko alternative enzymes ki zarurat padegi. Aajkal bahut sare थर्मोस्टेबल एंजाइम जो अलग अलग बैक्टीरिया आर्किबैक्टीरिया से ऑप्टेन किए गए हैं, मेनली हाइपोथर्मोफिलिक बैक्टीरिया से ऑप्टेन किए गए हैं, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्मोस्टेबल एंजाइम विच इज एक्चुअली हैविंग अ प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी अनलाइक टैग डीएनए पॉलीमरेज. इसके पास 3' 5' एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी भी होती है अनलाइक टैग डीएनए पॉलीमरेज. Due to this, it has a less error rate. It means जब भी आप DNA sequencing कर रहे हो या sequence of template DNA important हो, तब आप instead using a tag DNA polymerase, you can go for the PP of U polymerase, which is obtained from Pyrococcus cureosis. This is again a hypothermophilic bacteria. इस bacteria से obtain किया गया एक enzyme है P of U polymerase. It is not only an alternative, but there are many more alternatives. They are discovered, they are isolated by the scientist up to now. Okay, so this is one of the important tool in a polymerase chain reaction utilized by genetic engineering or genetic engineering and engineer or recombinant DNA technologist. Now moving to the next DNA polymerase, which is again utilized in a recombinant DNA technology and genetic engineering. The next enzyme is clinofragment of DNA polymerase. So what is this clinofragment of DNA polymerase? Actually, clinofragment is a large fragment of DNA polymerase 1 obtained by proteolytic cleavage. So from where this clinofragment is obtained? It is obtained from DNA polymerase 1 of E. coli. So aapko ye samajhne ke liye, E. coli का DNA polymerase जो हमने fundamental processes जो while replication discuss किया था, आपको एक बार revise करना चाहिए. So just I will revise you what is the DNA polymerase 1. Just we are discussing about the basics of DNA polymerase 1.
हमने डिस्कस किया था कि डीएनए पॉलीमरेज वन जो एंजाइम है यह सिंगल सबयूनिट एंजाइम है, एक सबयूनिट वाला एंजाइम. इट इज सिंगल पॉलीपेप्टाइड एंजाइम बट इट हैज थ्री डिफरेंट डोमेन्स. एक डोमेन होता है, दूसरा एक डोमेन होता है और तीसरा डोमेन होता है. सो डोमेन्स आर डिस्क्रीटली फोल्डेड रीजन्स ऑफ द सेम पॉलीपेप्टाइड. दे मे हैव डिफरेंट फंक्शंस आल्सो. अलग अलग फंक्शंस भी कर सकते हैं डोमेन्स. ओके, सो डोमेन वन, डोमेन टू एंड डोमेन तीन, सॉरी थ्री. सो तीन डोमेन्स के अलग अलग काम है. जैसे डोमेन वन जो है यहाँ पर दिया गया है, इसके पास पॉलीमरेज एक्टिविटी होती है, 5 प्राइम 3 प्राइम पॉलीमरेज एक्टिविटी. जो डोमेन टू होता है, इसके पास 3 प्राइम 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी होती है. सो दिस इज द सेकेंड डोमेन. एंड जो थर्ड डोमेन होता है, इसके पास 5 प्राइम 3 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी, जो प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी है. दिस इज द एक्टिविटी विच इज यूटिलाइज फॉर रिमूवल ऑफ प्राइमर. एंड जो 3 प्राइम 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी जो होती है, मेनली प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी है. बट मोस्ट ऑफ द रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रैक्टिकल्स के दौरान और जेनेटिक इंजीनियरिंग के दौरान मेनली प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी की जरूरत नहीं होती है. और इट विल वर्क लाइक अनवांटेड टाइप ऑफ एक्टिविटी. इट इज नॉट वांटेड एक्टिविटी. समटाइम्स इट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम ऑल्सो. अब यह एक्टिविटी हमें नहीं चाहिए. सो डीएनए पॉलीमरेज में जो डोमेन होता है थर्ड डोमेन, इसको प्रोटीलाइटिकली क्लीव कर हटाकर आप इस डीएनए पॉलीमरेज वन की जो पॉलीपेप्टाइड है, इसे दो अलग अलग फ्रैगमेंट्स में कन्वर्ट कर सकते हो बाय प्रोटीलाइसिस, आइदर यूजिंग द डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीलाइटिक एंजाइम लाइक सब्टिलाइसिन या ट्रिप्सिन. सो अलग अलग प्रोटीलाइटिक एंजाइम्स की ट्रीटमेंट देकर आप इस सिंगल पॉलीपेप्टाइड को दो अलग अलग फ्रैगमेंट्स में कन्वर्ट कर सकते हो. एक फ्रैगमेंट बनेगा अराउंड जिसमें 60% अमीनो एसिड्स या 60-70% अमीनो एसिड्स इसमें होंगे. टोटल पॉलीपेप्टाइड में जितने अमीनो एसिड्स है, उसमें से ज्यादातर अमीनो एसिड लार्ज फ्रैगमेंट में होंगे और वेरी फ्यू अमीनो एसिड अराउंड 20-30% अमीनो एसिड वाला जो फ्रैगमेंट होगा, इसे कहा जाएगा स्मॉल फ्रैगमेंट. स्मॉल फ्रैगमेंट और इसे कहा जाएगा लार्ज फ्रैगमेंट. जो लार्ज फ्रैगमेंट डीएनए पॉलीमरेज वन से ऑब्टेन किया जाता है, दिस लार्ज फ्रैगमेंट इज कॉल्ड एज क्लीनो फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, अब ये क्लीनो फ्रैगमेंट जो होता है, इसमें क्या एक्टिविटी होती है? मोस्टली जितने भी क्लीनो फ्रैगमेंट ऑब्टेन किए गए हैं, हर एक क्लीनो फ्रैगमेंट में एक एक्टिविटी तो कंपल्सरीली प्रेजेंट होती है, 3 5 प्राइम 3 प्राइम पॉलीमरेज एक्टिविटी. यह एक्टिविटी तो 100% होगी. रही बात दूसरी एक्टिविटी जो प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी है, 3 प्राइम 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी, यह भी होती है. लेकिन यह डिपेंड है व्हाट काइंड ऑफ प्रोटीलाइटिक क्लीवेज इज डन बाय यूजिंग व्हाट काइंड ऑफ प्रोटीलाइटिक एंजाइम. किस तरह का प्रोटीलाइटिक क्लीवेज किया गया है, उस पर डिपेंड है कि एक्चुअली एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी और प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी होगी या नहीं होगी. But we can say if we someone asks you what are the different activities present in the clino fragment, then you can tell the answer it has 5 prime 3 prime polymerase and proofreading activity. But remember, clino fragment do not have 100%. It do not have 5 prime 3 prime exonuclease activity, which was unwanted. इसी को remove करने के लिए clino fragment बनाया गया है. So this activity will not be there in the clino fragment. अब क्लीनो फ्रैगमेंट कहां से ऑब्टेन किया जाता है, व्हाट इज द सोर्स? नेचुरली तो आपको क्लीनो फ्रैगमेंट इकोलाई में नहीं मिल रहा है. अब क्लीनो फ्रैगमेंट को कोड करने वाला जो ओपन रीडिंग फ्रेम है, जो जीन होता है, इसको आप वेक्टर पर रखकर इकोलाई में इंट्रोड्यूस कर सकते हो. और बाय यूजिंग दिस रिकॉम्बिनेंट इकोलाई, इस रिकॉम्बिनेंट इकोलाई का ही यूज कर आप क्लीनो फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज ऑब्टेन कर सकते हो. इट इज द मेजर सोर्स of a clino fragment of DNA polymerase. Okay, so DNA polymerase 1 से obtain किया जाने वाला जो clino fragment है, यह E. coli, जो recombinant E. coli, इसमें produce किया जाता है. Then what are the applications of clino fragment? Clino fragments के क्या applications है? First, clino fragment is a template dependent DNA polymerase. अब किसी भी template से probe synthesize करना चाहते हो तो probe synthesis के लिए DNA polymerase लगेगा.
इसके लिए आप क्रिनो फ्रैगमेंट का यूज कर सकते हो। प्राइमर सिंथेसिस के लिए भी क्रिनो फ्रैगमेंट की जरूरत होती है। आपको 3' ओवरहैंग ऑप्टेन करना है फॉर टीए डिपेंडेंट क्लोनिंग, और आपको पीसीआर करने के लिए भी इनिशियली एक्चुअली क्लिनो फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज यूज किया गया था। सो दीज आर सम ऑफ द एप्लीकेशंस ऑफ क्लिनो फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज, प्रोब ऑप्टेन करने के लिए, प्राइमर ऑप्टेन करने के लिए, प्राइमर के ट्रांस मेनली लेबलिंग के लिए या प्रोब लेबलिंग के लिए, नीट ट्रांसलेशन प्रोसेस के लिए। सो देर आर मेनी मोर एप्लीकेशन ऑफ क्लिनो फ्रैगमेंट इन द रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी और जेनेटिक इंजीनियरिंग। नाउ समटाइम्स, अब हमने डिस्कस किया कि क्लिनो फ्रैगमेंट जो है लार्ज फ्रैगमेंट है, इसमें दो अलग अलग डोमेन्स हैं। एक डोमेन जिसके पास 5' 3' पॉलीमरेज एक्टिविटी है, और दूसरा जो डोमेन है इसके पास 3' और 5' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी होती है। लेकिन कहीं जगह पर मेनली रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी करते समय या जेनेटिक इंजीनियरिंग परफॉर्म करते समय आपको 3' 5' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी मीन्स प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी की जरूरत भी नहीं होती है। जैसे होमोपॉलीमर टेलिंग करना है, होमोपॉलीमर टेलिंग करना है, या आपको जस्ट एंड्स ओवर हैंग जो है इसको एक्सटेंड करना है, यह एक्सटेंड करते समय आपको 3' 5' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी की जरूरत नहीं होती है। सो वी वॉन्ट सच एंजाइम विच कंटेन ओनली 5' 3' पॉलीमराइज एक्टिविटी। अब आपको क्लिनो फ्रैगमेंट भी नहीं चाहिए, आपको यह 3' 5' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी मीन्स प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी भी नहीं चाहिए। बाय डूइंग, इफ वी टेक दिस इज द क्लिनो फ्रैगमेंट, क्लिनो फ्रैगमेंट में आप म्यूटेशन कर सकते हो। सो बाय डूइंग म्यूटेशन इन द क्लिनो फ्रैगमेंट एनकोडिंग जीन, so let me take a slide. so this is the clino fragment. अब इस clino fragment के just 3' 5' exonuclease activity में आप mutation कर सकते हो site directed mutagenesis से, और आप एक enzyme obtain कर सकते हो जिसके पास सिर्फ 5' 3' polymerase activity ही है। this enzyme is called as एक्सोक्लिनो फ्रैगमेंट। इस एंजाइम को कहा जाता है एक्सोक्लिनो फ्रैगमेंट, जिसके पास ना 3' 5' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी है, ना 5' 3' एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी है। सो दीज आर दी डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्लिनो फ्रैगमेंट्स ऑब्टेन्ड, दैट इज नॉर्मल क्लिनो फ्रैगमेंट एंड एक्सोक्लिनो फ्रैगमेंट। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट डीएनए पॉलीमरेज। नेक्स्ट डीएनए पॉलीमरेज, द नेक्स्ट डीएनए पॉलीमरेज विच इज टेम्पलेट इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। अब तक हमने जो भी डिस्कस किया है टेम्पलेट डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज के बारे में डिस्कस किया है। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टेम्पलेट इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। टेम्पलेट इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, जिसे इन शॉर्ट टीडीटी कहा जाता है, दैट इज टर्मिनल, टीडीटी स्टैंड फॉर टर्मिनल डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइडिल ट्रांसफरेज एंजाइम, जिसे काम करने के लिए प्राइमर की तो जरूरत होती है लेकिन टेम्पलेट की जरूरत नहीं होती है, या इसे अल्टरनेटिवली डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइडिल ट्रांसफरेज भी कहा जाता है, डीएनटीटी, या सिंपली टर्मिनल ट्रांसफरेज भी कहा जाता है। सो दीज आर द अल्टरनेटिव नेम्स टू द टीडीटी। स्पेसिफिकली जो टीडीटी एंजाइम है यह मेनली यूकैरियोट्स में पाया जाता है। यूकैरियोट्स में भी मेनली ह्यूमंस या अदर जो मेटाजोअन्स है इनके प्रीकर्सर और प्री बी सेल्स एंड प्री टी सेल्स में यह प्रोड्यूस होता है। दिस एंजाइम और द एंजाइम ऑफ टीडीटी इज नॉट कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्सप्रेस्ड, जनरली प्री बी सेल या टी सेल्स में ही इस एंजाइम का जीन एक्सप्रेस होता है। ओके, मेनली इट विल बी एक्सप्रेस्ड इन लिम्फोब्लास्टिक ल्यूकेमिया एंड लिम्फोमा। सो दीज आर द सोर्स ऑफ टीडीटी एंजाइम। टर्मिनल डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड ट्रांसफरेज एंजाइम मेनली इन सेल्स में प्रोड्यूस किया जाता है।
Now the question arises, what is the role of this TDT enzyme in naturally occurring cells like B cells, T cells, lymphoblastic leukemia and lymphoma? So what is the role? So what is the role of terminal deoxyribonucleotide transferase in these cells? Mainly we are talking about the natural role. Already we discussed about the TDT enzyme. This enzyme play in antibody or B cell receptor or T cell receptor diversity. And we know that this antibody or B cell receptor, T cell receptor diversity, it is obtained by VDJ combination. VDJ recombination duran mainly n nucleotide addition jo process hoti hai, n nucleotide addition humne discuss kiya tha VDJ recombination ke duran hi, n nucleotide addition process jo non template dependent nucleotide addition process hoti hai, iske liye TDT enzyme ki zarurat hoti hai. This n nucleotide addition during the VDJ recombination contribute for junctional diversity. So this TDT enzyme is expressed during the recombination process and it contributes for the junctional diversity via the mechanism called as N nucleotide addition mechanism. This is the major role of TDT enzyme. Generally, when we carry out the loss of function mutation in the TDT enzyme gene, loss of function mutation in TDT enzyme gene in humans or in mice, it lead to the reduction in the immune response against the antigen. Antigen ke against immune response kam kyun hota hai? Kam hone ka reason hai, hum already discuss kar chuke hai ki kisi organism ki immune system ki strength kya hai, ye mainly depend hoti hai T cell receptor ke diversity par. More is the T cell receptor diversity, more is the strength of immune response. Less is the T cell receptor diversity, less is the strength of immune response. जो हमने discuss किया है कि TDT enzyme mainly T cell receptor के diversity को बढ़ाने का काम करता है और TDT enzyme का gene अपने mutate किया, loss of function इसका किया. To know what is the role of TDT gene, तो ये पता चलता है कि actually generally reduces the immune response because the diversity of T cell receptor decreases. T cell receptor की जो diversity होती है कम होती है, इस वजह से generally immune response कम पाया जाता है after loss of function mutation in the TDT gene. TDT gene, so TDT enzyme generally extend 3' OH. This 3' OH may be sticky ended or having overhang, or this 3' OH may be blunt ended 3' OH. But remember, like all other DNA polymerases, बाकी जितने भी DNA polymerase हैं, हर DNA polymerase को काम करने के लिए 3' OH की जरूरत होती है, उसी तरह TDT enzyme को भी काम करने के लिए 3' OH की जरूरत होती है. लेकिन जो बाकी DNA polymerase होते हैं, इनको template की भी जरूरत होती है, लेकिन यहाँ पर TDT enzyme को काम करने के लिए template की जरूरत नहीं होती है. What are the requirements of TDT enzyme? It require primer जो 3' OH provide करे, as we discussed 3' OH is required for synthesis of DNA. There is no need of template. और TDT enzyme को काम करने के लिए कुछ cofactors भी लगते हैं, जिसमें cobalt है, manganese है, magnesium है. So these are the different kinds of cofactors which are required to required for the activity of terminal deoxyribonucleotide transferase enzyme. Okay. So now moving to the application part of the TDT enzyme. TDT enzyme recombinant DNA technology में इसलिए use किया जाता है. Generally homopolymer tailing करने के लिए, जैसे कि यहाँ पर कोई nucleotide, यहाँ पर कोई oligonucleotide chain है, यहाँ पर कोई DNA है, double stranded DNA. So consider this is the double stranded DNA, but it has blunt ends on both side. Blunt ends है. हमने discuss किया है और आगे भी discuss करेंगे कि generally blunt ended DNA एक दूसरे के साथ जोड़ने के लिए
It is not a so easy process. It is more tedious process as compared to the sticky end DNA. अब इन डीएनए के 3' OH दोनों साइड में 3' OH है. इस ब्लंट एंडेड डीएनए के 3' OH का आप एक्सटेंशन कर सकते हो बाय यूजिंग टीडीटी. सो यहाँ पर आपने कुछ इनिशियली डीजीटीपी का यूज कर आपने यहाँ पर जीजीजी कंटेनिंग न्यूक्लियोटाइड आपने मल्टीपल न्यूक्लियोटाइड ऐड किए. और इस साइड में आप डीसीटीपी का यूज कर इस साइड में आप एनी अदर न्यूक्लियोटाइड यू कैन यूज. यहाँ पर सी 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 इस तरह की न्यूक्लियोटाइड आप ऐड कर रहे हो. सो दिस प्रोसेस ऑफ एडिशन ऑफ सिमिलर न्यूक्लियोटाइड वन आफ्टर द अदर ऑन 3' OH एंड ऑफ द जनरली ब्लंट एंडेड डीएनए दिस इज कॉल्ड एज होमोपॉलीमर टेलिंग. होमो मीन्स सिमिलर. सिमिलर न्यूक्लियोटाइड का यूज कर आप पर्टिकुलर एंड को एक्सटेंड कर रहे हो. जिसे कहा जाता है होमोपॉलीमर टेलिंग. द पर्पज इज टू ऑब्टेन स्टिकी. और अनदर पर्पज हमने ऑलरेडी पीसीआर के दौरान डिस्कस किया था. जिस डीएनए में आप डीएस डीएनए की फ्लैंकिंग रीजन आपको पता नहीं है उसके लिए आप प्राइमर डिजाइन नहीं कर सकते हो. सो यू कैन टेक द डीएनए एंड वी कैन कैरी आउट द होमोपॉलीमर टेलिंग. It is for PCR reaction, polymerase chain reaction amplification. PCR based amplification के लिए भी आप homopolymer tailing कर सकते हो. PCR of unknown DNA, जो unknown DNA है DNA का PCR के लिए आप homopolymer tailing कर सकते हो. Then next application is that probe synthesis. Probe means labeled ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड चेन. आप टीजीटी एंजाइम का यूज कर लेबलिंग भी कर सकते हो. जनरली जो लेबलिंग की जाती है 5' एंड पर की जाती है, लेकिन टीजीटी एंजाइम का यूज कर आप 3' एंड को भी लेबल कर सकते हो. जैसे कि यहाँ पर कोई डीएनए है, इसके पास 5' फॉस्फेट है, इसके पास 3' एंड भी है. अब इस डीएनए को लेबल करना है. डीएनए को लेबल करने के लिए यू शुड हैव डीएनटीपी. आपके पास डीएनटीपी होना जरूरी है जिसके पास P32 फॉस्फेट हो, मेनली अल्फा फॉस्फेट. बाय यूजिंग P32 लेबल्ड अल्फा फॉस्फेट कंटेनिंग DNTPs, ऐसे DNTPs को एज अ सब्सट्रेट यूज करो. अब टीजीटी एंजाइम ऐड करने के बाद सच टाइप ऑफ DNTPs आर एडेड ऑन द 3' OH. एंड दिस डीएनटीपी हैज अ रेडियोएक्टिव फॉस्फेट. ओके, सो आपको 3' OH को लेबल करने के लिए मेनली टीडीटी एंजाइम का यूज कर सकते हो. ओके, सो दिस इज वन मोर एप्लीकेशन ऑफ टीडीटी एंजाइम. हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे टनल टेक्निक के बारे में. टनल टेक्निक में भी जनरली 3' OH को लेबल करने के लिए जो टनल टेक्निक जो यूज की जाती है, मेनली वेदर अ सेल अंडरगो एपोप्टोसिस और नॉट, किसी सेल में एपोप्टोसिस हो रही है या नहीं हो रही है ये पता करने के लिए जनरली डीएनए फ्रैगमेंटेशन चेक किया जाता है बाय यूजिंग टनल टेक्निक. इस टनल टेक्निक को परफॉर्म करने के लिए टीडीटी एंजाइम की जरूरत होती है. So TDT enzyme is utilized for tunnel technique, which is utilized to analyze whether a cell is undergoing apoptosis or not. So this is another application of a terminal deoxynucleotide transferase enzyme. So these are some of the applications of TDT enzyme in recombinant DNA technology or in genetic engineering. Now let's move to the next enzyme. अब तक हमने template dependent और template independent DNA polymerases के बारे में discuss किया है. अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक आरएनए पॉलीमरेज, जो यूनिक टाइप का आरएनए पॉलीमरेज है, जो टेम्पलेट इंडिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है. सो दिस आरएनए पॉलीमरेज हैज प्लेड वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डीकोडिंग द जेनेटिक कोडॉन्स. जेनेटिक कोडॉन्स का जो मीनिंग है ये पता करने के लिए इस आरएनए पॉलीमरेज का आपने या अदर मेनी अदर साइंटिस्ट ने यूज किया है ड्यूरिंग द डिस्कवरी ऑफ जेनेटिक कोडॉन्स. द एंजाइम इज कॉल्ड एज पॉली राइबोन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज. राइबोन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज, इन शॉर्ट इसे पीएनपी भी कहा जाता है, पॉली राइबोन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज. दिस एंजाइम इज
RNA polymerase, which is actually again a template independent RNA polymerase. और एक टेम्पलेट इंडिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज जो हमने ट्रांसक्रिप्शन के दौरान डिस्कस किया था मेनली यूकैरियोट्स में, पॉली ए पॉलीमरेज। बस पॉली ए पॉलीमरेज और इसमें क्या डिफरेंस है, पॉली ए पॉलीमरेज जस्ट एडिनिन कंटेनिंग न्यूक्लियोटाइड को 3'OH पर ऐड करता है एमआरएनए के टू कैरी आउट द पॉलीएडिनिलेशन, बट पीएनपी जो एंजाइम है यह रैंडमली किसी भी न्यूक्लियोटाइड को ऐड कर सकता है 3'OH पर। ओके, so it was initially isolated from azotobacter species, but nowadays we are obtaining the polynucleotide phosphorylase from E. coli, that is mainly recombinant E. coli. PNP ka gene apne E. coli mein introduce kiya by using recombinant DNA technology, aur aaj aap E. coli se hi more amount mein PNP obtain kar sakte ho. PNP, this polynucleotide phosphorylase, you can consider this is the enzyme. It is a multi-subunit enzyme, multiple subunit ka enzyme hai. Aur species to species in subunit ki number or type vary hote hain. Subunit 1, 2, 3, 4. The number of subunit vary from species to species. Second thing, polynucleotide phosphorylase is a bifunctional enzyme. बाईफंक्शनल एंजाइम जो नॉर्मली बैक्टीरिया में पाया जाता है, एनिमल्स में भी है और प्लांट्स में भी है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज, इट इज नेचुरली अकरिंग द सेल्स फॉर एमआरएनए प्रोसेसिंग एंड एमआरएनए डिग्रेडेशन। एमआरएनए प्रोसेसिंग और डिग्रेडेशन के लिए यह एंजाइम जनरली बैक्टीरिया, प्लांट्स और एनिमल्स में पाया जाता है। दिस एंजाइम इज बाईफंक्शनल एंजाइम। इस एंजाइम के पास आरएनए सिंथेसिस की भी एबिलिटी है जो जनरली 5' to 3' डायरेक्शन में होती है। फ्रॉम वेयर इट विल सिंथेसाइज द आरएनए, इट कैन सिंथेसाइज द आरएनए फ्रॉम एनडीपीस न्यूक्लियोसाइड, मेनली डाइफॉस्फेट्स। एनडीपीस जो यूनिक सब्सट्रेट लगता है इसके लिए, जो नॉर्मली आरएनए पॉलीमरेज जो होते हैं इनके लिए एनटीपीस लगते हैं, न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट्स लगते हैं जनरली। अब जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज है इसके लिए एनडीपी एज अ सब्सट्रेट लगता है, एंड एनडीपी मींस यू कैन ऐड द एडीपी, जीडीपी, सीडीपी या यूडीपी, दीज आर द डिफरेंट सब्सट्रेट यूटिलाइज फॉर सिंथेसिस ऑफ आरएनए। पॉलीन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज कैन कैरी आउट द सिंथेसिस ऑफ आरएनए फ्रॉम पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन। आपने एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन प्रोवाइड की है, इसका भी यूज कर यह एंजाइम अदर अदर आरएनए बना सकता है, दूसरा आरएनए बना सकता है। ओके, दिस इज वन एक्टिविटी व्हिच इज आरएनए सिंथेसिस एक्टिविटी। देन दिस एंजाइम कैन कैरी आउट डिग्रेडेशन ऑफ आरएनए बाय फॉस्फोरिलेटिक क्लीवेज। कंसिडर दिस इज द आरएनए हैविंग nucleotides, mainly R NTPs. This is the 5' end, this is the 3' end. Okay, so you can consider any nucleotide. So for understanding, you can nomenclate it A, Z, A, C, U, Z, U. So these are the nucleotides present. Now this polynucleotide phosphorylase can carry out the degradation of phosphoryl bond in 3'-5' direction. So for degradation of phosphorylated bond, it utilizes inorganic phosphate. और हमने discuss किया था covalent bond generally अलग-अलग तरह से cleave किए जा सकते हैं, thiolysis की जा सकती है, hydrolysis की जा सकती है, phosphorylysis की जा सकती है। So phosphorylysis क्या है? Phosphorylysis जैसे hydrolysis क्या होती है? Generally covalent bond को break करने के लिए water as a substrate use करना, वाटर एज अ सब्सट्रेट यूज कर जो भी कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होता है इसे हाइड्रोलाइसिस कहा जाएगा। अब फॉस्फोरोलाइटिक का मतलब है मेनली इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को ऐड कर कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक करना। ओके, यहाँ पर मेनली यह यूएमपी है, जब भी पीएनपी ऐड एक्ट करेगा अब ये यूडीपी के फॉर्म में यहाँ से रिलीज होगा, यहाँ पर यह जीएमपी है ये जीडीपी के फॉर्म में रिलीज होगा। इट मीन एक्स्ट्रा फॉस्फेट एड कर ऑर्थोफॉस्फेट के फॉर्म में इन्हें रिलीज किया जा रहा है।
Okay, so by adding one more phosphate, that is by addition of orthophosphate or inorganic phosphate, RNA is cleaved from 3 prime to 5 prime direction. It means it can carry out the role of synthesis as well as cleavage. PNP ke paas cleavage ka bhi role hai aur synthesis ka bhi role hai. So that's why we are saying this enzyme is a bifunctional enzyme. Ab yahan pe koi RNA diya gaya hai. This is the RNA given. This is a 5 prime end and this is a 3 prime end. Ab ये एंजाइम पीएनपीएज एंजाइम जैसा ही काम कर सकता है, ये न्यूक्लियस एंजाइम के जैसा ही काम कर सकता है, लेकिन न्यूक्लियस में यूनिकनेस है कि इस पर इनऑर्गेनिक फास्फेट का यूज करके ये काम कर सकता है. जैसे यहाँ पर ये फास्फेट का यूज कर रहा है और जो आरएनए है इसका डिग्रेडेशन करके एनडीपी रिलीज कर रहा है, बट ये रिलीज जो एनडीपी रिलीज किए गए हैं यह एनडीपी का यूज करता है एज अ सब्सटेट एंड कैन सिंथेसाइज द आरएनए इटसेल्फ. आरएनए का यूज कर और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का यूज करके एनडीपी बना सकता है और एनडीपी से फॉस्फेट रिलीज कर ये आरएनए भी बना सकता है. ओके, सो दीज आर द टू एक्टिविटीज प्रेजेंट इन पीएनपीस. नाउ वेदर इट विल वर्क लाइक अ न्यूक्लियो और फॉस्फोरोलेटिक एंजाइम और वेदर इट वर्क लाइक अ बायोसिंथेटिक एंजाइम. अभी क्लीवेज का काम करेगा या सिंथेसिस का काम करेगा ये जनरली डिसाइड होता है ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ इनऑर्गेनिक फॉस्फेट. इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के कंसंट्रेशन पर डिपेंड है. नॉर्मली जब इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है तब ये डिग्रेडेशन एक्टिविटी करता है. इट कैन लीड टू द क्लीवेज एक्टिविटी. कंसिडर दिस इज एनी आरएनए. यू कैन कंसिडर एनी आरएनए. यहाँ पर 5 प्राइम फॉस्फेट है और यहाँ इस एंड पर 3 प्राइम OH है. जब भी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट ज्यादा होता है, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का कॉन्सेंट्रेशन जब ज्यादा होता है, यह एंजाइम इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का यूज कर जनरली एनडीपीज रिलीज करना स्टार्ट करता है. इट विल स्टार्ट द डिग्रेडेशन ऑफ दिस आरएनए इन 3 प्राइम टू 5 प्राइम डायरेक्शन एंड रिलीज द सब्सट्रेट इन द फॉर्म ऑफ एनडीपीज. इट मीन्स ग्रेजुअली अब क्या कम होते जा रहा है, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट. इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का कॉन्सेंट्रेशन जब कम होगा, एनडीपीज का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है. एनडीपीज दे आर मोर एंड पीआई इज लेस. अब एनडीपीज ज्यादा है और पीआई कम है, रैंडमली इन एनडीपीज को एक दूसरे के साथ अटैच करना स्टार्ट करता है इन 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन. 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में इन्हें एक दूसरे के साथ अटैच कर और अब आरएनए बना कंप्लीट बन सकता है. बट द आरएनए व्हिच वाज यूटिलाइज्ड इनिशियली फॉर डिग्रेडेशन इट इज डिफरेंट फ्रॉम द आरएनए व्हिच इज सिंथेसाइज्ड आफ्टर द एक्टिविटी ऑफ बायोसिंथेटिक एक्टिविटी ऑफ दिस पीएनपी. सो किस आरएनए का यूज कर भी है आरएनए बना सकता है. फर्स्टली डिग्रेड करेगा, डिग्रेड कर जो भी सब्सट्रेट मिलेंगे उनका यूज कर उसका अटैचमेंट कर अब ये आरएनए भी बना सकता है. ओके, सो दिस इज अबाउट द एक्टिविटी ऑफ फॉस्फो that is polyribonucleotidyl phosphorylase PNP. Now, what are the applications of PNP? Natural applications हम firstly discuss करेंगे. Naturally, PNP it is utilized for mRNA processing. Mainly, bacteria में यह 5 prime end है या 3 prime OH end है. Bacteria में जो mRNA होते हैं इनके 3 prime OH end को cleave करने के लिए या 3 prime OH end को डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड ऐड कर एक्सटेंड करने के लिए यह एंजाइम यूज होता है. इन बैक्टीरिया मेनली इट इज अ पार्ट ऑफ डिग्रेडोसोम. डिग्रेडोसोम इज लाइक एक्सोसोम इन यूकैरियोट. हमने ऑलरेडी एक्सोसोम के बारे में डिस्कस किया है. एक्सोसोम जैसा ही डिग्रेडोसोम होता है जिसमें मल्टीपल एंजाइम्स होते हैं, जिसमें एक एंजाइम होता है आरएनएस ई, another enzyme PNP, दूसरा है RHLB helicase which is a dead box helicase and enolase. जो degradosome होता है इन चार अलग अलग एंजाइम से बना होता है. इसमें एक एंजाइम है PNP. What is the role of degradosome? The role of degradosome is to carry out the turnover of RNA. जिन RNA की सेल में जरूरत नहीं है उनका degradation करना और nucleotide जो basic substrate है new RNA synthesis के लिए इन्हें recycle करना.
सो दिस इज द रोल ऑफ डिग्रेडेसोम, एंड डिग्रेडेसोम का एक कॉम्पोनेंट होता है पॉलीन्यूक्लियोटाइडिल फॉस्फोलिपिड्स. ओके, सो दिस इज अनदर एप्लीकेशन इन नेचुरल कंडीशंस. बट अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या जेनेटिक इंजीनियरिंग में रिसर्च में आप पीएनपी एंजाइम का एप्लीकेशन किस लिए किया जाता है? जैसे डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने पीएनपी या बाकी जो निरेन बर्थ थे और बाकी जो साइंटिस्ट थे, इन्होंने पीएनपी एंजाइम का यूज कर रैंडम आरएनए सिंथेसिस किया था कोडॉन के डीकोडिंग के लिए. ओके, सो जैसे फर्स्टली हमने डिस्कस किया है कोडॉन डीकोडिंग कैसे हुई थी. यूडीपी सब्सट्रेट प्रोवाइड किया गया और पीएनपी यहां पर एंजाइम इंट्रोड्यूस किया गया इन लो कंसंट्रेशन ऑफ इनऑर्गेनिक फॉस्फेट. अब यूडीपी है और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कम है, तो इस कंसंट्रेशन में मेनली इन यूडीपी को एक दूसरे के साथ अटैच कर यूरासिल कंटेनिंग होमोपॉली राइबोन्यूक्लियोटाइड चेन बनाया जा सकता है. अब यह होमोपॉलीमर का ट्रांसलेशन करवाकर सेल फ्री ट्रांसलेशन सिस्टम में आपने यूयूयू कोडॉन का मीनिंग क्या होता है डिस्कवर किया था. सो दैट वाज डिस्कवर्ड बाय द निरेनबर्ग. सिमिलरली सीसीसी या जीजीजी या अदर कोई कोडॉन्स को इन्होंने डिस्कवर किया था. एक्चुअली पीएनपी एक्ट ऑन द न्यूक्लियोटाइड रैंडमली, न्यूक्लियोटाइड डाइफॉस्फेट पर यह रैंडमली एक्ट करता है. There is no any choice, unlike poly A polymerase. आप इसे UDP और GDP इन दोनों का combination दो in a particular proportion, same proportion में देंगे तो mostly ऐसा कोई RNA बनेगा. अलग अलग proportion में देंगे तो tandem को polymers बना सकता है. So by using homopolymers and random को polymers with the help of PNP you can synthesize. And these homopolymers and copolymers, they are utilized for decoding the codons. Okay. Now, another role of PNP is the synthesis of radioactive labeled RNA. आपको radioactive labeled RNA बनाना है, तो आप PNP का use कर सकते हो. So these are the applications of polyribonucleotidyl phosphorylase, जिसके पास दो अलग-अलग activities होती हैं. Okay. अब तक जो भी questions in टाइप्स के क्वेश्चन इन टाइप के टॉपिक्स पे बने हैं, जनरली एक्टिविटीज के ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं या लगने वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं या को फैक्टर्स हैं इनके ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं अलग अलग एग्जाम्स में. नाउ मूविंग टू द इम्पोर्टेंट एंजाइम ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी एंड जेनेटिक इंजीनियरिंग इज दैट आर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज. रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इज अगेन template dependent DNA polymerase. यह भी एक template dependent DNA polymerase. But reverse transcriptase is normally RNA dependent DNA polymerase because initial जो template यह use करता है RNA. Reverse transcriptase enzyme use RNA, that is single stranded RNA as a template, and by using this single stranded RNA as a template it can carry out the synthesis of DNA. इस template का use करके single stranded DNA बनाएगा. और हम discuss करेंगे जो single stranded DNA बना है उससे जो associated RNA इसे degrade किया जाएगा और अब इस DNA का use करके ये double stranded DNA बना सकते. So basically I want to say that this enzyme, reverse transcriptase enzyme, can convert RNA into DNA. और हमने डिस्कस किया था DNA से जो RNA बनाने की जो प्रोसेस होती है इसे कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन. बट RNA से DNA बनाना means reverse of transcription. So that's why it was named. RNA से DNA बनाने वाला जो enzyme होता है इसे कहा जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज. बेसिकली दिस एंजाइम वाज डिस्कवर्ड बाय टेमिन एंड बाल्टीमोर व्हाइल वर्किंग ऑन द रिवर्स रिट्रोवायरस, दैट इज राउस सार्कोमा वायरस. उन्होंने देखा कि एक्चुअल राउस सार्कोमा वायरस का जो जीनोम है, आरएसवी का जो जीनोम है, यह आरएनए है. इट इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू द होस्ट सेल. पहले तो यह होस्ट सेल में इंट्रोड्यूस होता है,
इस आरएनए जीनोम्स का यूज कर कर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो इस वायरस के साथ ही होता है, इसका यूज कर कर ये साइटोसोल में इस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करता है। और यह डीएनए नॉर्मली सेल के जो इंटर न्यूक्लियस में जो जीनोम है, इस जीनोम का पार्ट बनता है। तो डायरेक्टली जो जीनोम वायरस का है, ये डीएनए का पार्ट, जीनोम का पार्ट नहीं बन रहा है। इससे पहले क्या सिंथेसाइज किया जाता है, आरएनए से डीएनए। और यहाँ पर जो एंजाइम काम कर रहा है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। सो दिस रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज डिस्कवरी चेंज्ड द सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी दैट ऑलरेडी वी डिस्कस्ड इन द फंडामेंटल प्रोसेसेस। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट फ्रॉम वेयर टू ऑब्टेन, व्हाट इज द सोर्स ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, व्हाट आर द रिसोर्सेस, वेयर डज इट अकरेंस। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम आकर इन रिट्रोवायरसेस, जैसे एचआईवी है विच इज अ रिट्रोवायरस, आरएसवी है विच इज अगेन अ रिट्रोवायरस। सो मोस्ट ऑफ द रिट्रोवायरसेस दे कंटेन रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम एज अ पार्ट ऑफ देयर स्ट्रक्चर, एज अ पार्ट ऑफ देयर एज अ पार्ट ऑफ देयर कंपोजिशन। सो दे कैरी द वन एंजाइम कॉल्ड एज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसके बाद देर आर मेनी मोर एंजाइम्स विच आर नॉन रिट्रोवायरल एंजाइम्स, जैसे हिपेटाइटिस बी है जिसका जीनोम एक्चुअली आरएनए नहीं है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है। हिपेटाइटिस बी इवन इट इज नॉट अ रिट्रोवायरस, इट कैरी द रिट्रो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। व्हाई आई डोंट नो, बट दे कैरी द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। अनदर थिंग, रिट्रो ट्रांसपोजोन्स, ट्रांसपोजोन्स हमने डिस्कस किया था, डीएनए जो सीक्वेंसेस एक जगह से दूसरी जगह मूव हो सकते हैं, इन्हें ट्रांसपोजोन्स कहा जाता है। देर आर सम ट्रांसपोजोन्स, दे मूव इन द फॉर्म ऑफ आरएनए। ओके, रिट्रो ट्रांसपोजोन्स जनरली कंसिडर दिस इज द ट्रांसपोजोन और डीएनए, इससे कोई आरएनए बनेगा, यह आरएनए आगे चलकर डीएनए में कन्वर्ट होगा और यह डीएनए दूसरी जगह पर जाकर इंटीग्रेट होगा। सो नाउ दिस इज अ इंटीग्रेटेड डीएनए, इट मीन्स यहाँ एक डीएनए है, यहाँ से डीएनए डायरेक्टली मूव नहीं हो रहा है, इससे आरएनए बन रहा है, आरएनए डीएनए बन रहा है, डीएनए इंटीग्रेट हो रहा है। सो दिस टाइप ऑफ प्रोसेस इज कॉल्ड एज रिट्रो ट्रांसपोजिशन प्रोसेस, इट इज एन कॉपी एंड पेस्ट टाइप ऑफ ट्रांसपोजन। एक जगह से ये कॉपी हो रहा है आरएनए के फॉर्म में और आरएनए बाद में कन्वर्ट होकर डीएनए जाकर पेस्ट हो रहा है। सो दिस इज अ कॉपी एंड पेस्ट टाइप ऑफ रिट्रो ट्रांसपोजन व्हिच इज अ मेजर कॉन्ट्रीब्यूटर टू इंक्रीज इन द जीनोम साइज ड्यूरिंग द इवोल्यूशन। रिट्रो ट्रांसपोजोन्स के पास भी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एक्टिविटी होती है। इसके बाद नेचुरली हमने डिस्कस किया था यूकेरियोट्स में जो लीनियर डीएनए को एंड रेप्लिकेशन प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए टीरोमरेज एंजाइम है। टीरोमरेज एंजाइम के भी पास दो मेजर कंपोनेंट होते हैं, इसके पास खुद का एक आरएनए टेम्पलेट होता है जो लैगिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट को एक्सटेंड करने का काम करेगा, और टिलोमरेज के पास ही टिलोमरेज एंजाइम के आरएनए टेम्पलेट का यूज कर डीएनए बनाने वाला भी एंजाइम प्रेजेंट होता है। टिलोमरेज का एक मेजर जो कंपोनेंट होता है, दिस इज अ रिट्रो सॉरी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। सो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इज अ पार्ट ऑफ टिलोमरेज आल्सो। सो दिस आर द मेजर सोर्सेस व्हिच आकर नेचुरली, बट जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज यूज किया जाता है रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी या जेनेटिक इंजीनियरिंग में, यह ऑप्टेन किया जाता है रिट्रोवायरस से। सो ऑप्टेन द जीन ऑफ रिट्रोवायरस व्हिच इज एनकोडिंग द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, इंट्रोड्यूस दिस जीन इनटू द ईकोलाई में इंट्रोड्यूस कर आप ईकोलाई से लार्ज अमाउंट में रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम ऑप्टेन कर सकते हैं। सो व्हाट इज द मेजर सोर्स, रिकॉम्बिनेंट ईकोलाई इज द मेजर सोर्स ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। अब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के पास डिफरेंट टाइप्स की एक्टिविटीज होती है। सो जैसे हमने डिस्कस किया, कोई ये आरएनए है, दिस इज आरएनए, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम कैन रिकॉग्नाइज द आरएनए एंड विद द हेल्प ऑफ 3'OH लाइक अ प्राइमर, इट कैन कैरी आउट द सिंथेसिस ऑफ डीएनए। आरएनए से डीएनए बना सकता है। सो दिस एंजाइम एक्टिविटी इज कॉल्ड एज आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज। सो इस एंजाइम
आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज एक्टिविटी होती है। उसके बाद जब भी डीएनए आरएनए हाइब्रिड बनेगा, यह एंजाइम जो हाइब्रिड में जो आरएनए होता है इसको डिग्रेड भी कर सकता है। इट हैज आरएनएज एच एक्टिविटी, आरएनएज एच एक्टिविटी भी होती है। यह आरएनए को डिग्रेड करेगा, अगेन इट विल सिंथेसाइज द सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए व्हिच वर्क लाइक अ टेम्पलेट। अब यहाँ पर आगे कुछ प्राइमर आकर बाइंड होगा, प्राइमर 3 प्राइम OH प्रोवाइड करेगा, और इस टेम्पलेट का यूज कर जो डीएनए टेम्पलेट है इससे अब और एक डबल स्टैंड डीएनए का और एक स्टैंड बनाया जाएगा। सो दिस इज नोन एज डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज एक्टिविटी। ओके, सो वी कैन सिली रिप्रेजेंट यह एंजाइम आरएनए का यूज कर डीएनए बना सकता है। इट मींस इट हैज आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज एक्टिविटी। यह एंजाइम आरएनए डिग्रेड कर सकता है, इट हैज आरएनए एक्टिविटी। इस एंजाइम के पास डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज एक्टिविटी भी होती है। दिस एंजाइम हैज 3 डिफरेंट एक्टिविटीज। ओके, सो दैट वी हैव टू रिमेंबर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। नाउ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के रोल क्या है, एप्लीकेशंस क्या है, मेनली व्हाट आर द एप्लीकेशंस इन द नेचुरल सिस्टम्स। जैसे रिट्रोवायरसेस में रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज का क्या मेजर रोल होता है। रिट्रोवायरसेस दे आर हैविंग आरएनए एज अ जीनोम। जैसे एचआईवी में है, जब भी किसी होस्ट सेल को इन्फेक्ट करते हैं दे इंट्रोड्यूस देयर आरएनए जीनोम इनटू द साइटोसोल ऑफ द होस्ट। सो कंसीडर दिस इज अ न्यूक्लियस and this is the genome of a host. Firstly, in retroviruses there is one enzyme called as reverse transcriptase. This reverse transcriptase recognizes this RNA genome of a retrovirus and can by using this RNA genome, this enzyme can synthesize single stranded DNA. This is a RNA dependent DNA polymerase activity. Now using RNase H activity it can degrade. अब यह खुद होकर इस हाइब्रिड में जो RNA है इसका डिग्रेडेशन कर सकता है एंड मेक इट अ सिंगल स्टैंडर्ड DNA. Now there is a single stranded DNA. अब इस सिंगल स्टैंडर्ड DNA को एज अ टेम्पलेट यूज कर यह एंजाइम इससे डबल स्टैंडर्ड DNA भी बना सकता है। सो कम्प्लीटली आरएनए जीनोम से डीएनए डबल स्टैंडर्ड डीएनए बनाने का जो काम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज करता है। वंस डबल स्टैंडर्ड डीएनए इज प्रोड्यूस्ड, दिस डबल स्टैंडर्ड डीएनए एंटर टू द न्यूक्लियस एंड इट विल बिकम अ पार्ट ऑफ होस्ट जीनोम। अब होस्ट जीनोम में यह जब पार्ट बनेगा इसका ट्रांसक्रिप्शन होगा, इससे आरएनए बनने लगेंगे। यही आरएनए का एज अ जीनोम यूज किया जाता है, यही आरएनए का एज अ ट्रांसक्रिप्ट यूज करके ट्रांसलेशन किया जाएगा, प्रोटीन्स बनाए जाए, प्रोटीन और जीनोम जो आरएनए है इनको पैकेज कर न्यू वायरियन पार्टिकल्स रिलीज होना स्टार्ट करेंगे। सो रिट्रोवायरसेस के लाइफ साइकिल में आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है और जो डीएनए बनता है ये होस्ट के जीनोम का पार्ट बनता है। ये सब करने के लिए इनिशियल जो भी स्टेप्स है इनको कैरी आउट करने के लिए इनके पास एक एंजाइम प्रेजेंट है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। ओके, इन शॉर्ट यू कैन डेसिग्नेट इट इज अ आरटी। रिट्रोवायरल इन्फेक्शंस को अवॉइड करने के लिए आप इस रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम को ब्लॉक कर सकते हो बाय यूजिंग एनालॉग्स ऑफ न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड्स। जैसे कई ड्रग है जो न्यूक्लियोसाइड एनालॉग्स है, रिट्रोवीर, ईपीवीर, टेनोफोवीर, दिस ऑल आर दी inhibitors of reverse transcriptase. Okay, जैसे एच आई वी का फर्स्ट जो ड्रग इंट्रोड्यूस किया गया था एजिडोथाइमिडीन, तो एजिडोथाइमिडीन जो ड्रग था इट इज अगेन एनालॉग ऑफ न्यूक्लियोटाइड, दैट इज थाइमिडीन कंटेनिंग न्यूक्लियोटाइड। थाइमिडीन कंटेनिंग न्यूक्लियोटाइड का एनालॉग था, जनरली इट बाइंड्स ऑन द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंड ब्लॉक द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इरिवर्सिबली। ओके, सो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को ब्लॉक कर आप रिट्रोवायरस की ग्रोथ स्टॉप कर सकते हो। Now, reverse transcriptase is naturally helping in the movement of retrotransposons that already we discussed. Telomerase enzyme ke paas bhi reverse transcriptase activity hoti hai in order to carry out or in order to solve the end application problem. Jisme telomerase ke khud ka jo RNA template hota hai, iska use kar kar ye DNA bana sakta hai.
So these are the natural applications of reverse transcript enzyme. But we are interested in the applications of reverse transcriptase in recombinant DNA technology. Recombinant DNA technology में reverse transcriptase के क्या applications होते हैं? Generally, it is utilized in a cDNA preparation for a cDNA library. cDNA library हम discuss करेंगे, यह कोई cell है, cell में multiple types के mRNAs हैं. So अब आप सब इस इन mRNA को आप isolate करेंगे. इन mRNA से आप हर एक mRNA से आप double stranded DNA बनाएंगे और हर एक DNA को आप हम discuss करेंगे किसी vector के साथ attach करेंगे और हर एक vector किसी bacteria में आप clone कर multiply करेंगे. So these are the clones. इस bacteria से इस petri dish पर एक कॉलोनी आएगी, इस बैक्टीरिया से दूसरी कॉलोनी आएगी, दिस इज थर्ड कॉलोनी एंड सो ऑन. सो इस प्लेट्स पर हंड्रेड्स ऑफ कॉलोनीज है जो हंड्रेड्स ऑफ अलग अलग एमआरएनए से बनाए गए डीएनए को कंटेन करते हैं, इनमें इंक्लूडेड है. सो दिस इज अ कलेक्शन ऑफ क्लोन्स. हम डिस्कस करेंगे कलेक्शन ऑफ क्लोन्स रिप्रेजेंटिंग द एंटायर सेट ऑफ एमआरएनए फ्रॉम अ पर्टिकुलर सेट अ पर्टिकुलर सेल इन द फॉर्म ऑफ डीएनए. Such type of collection of clone is called as cDNA library. So library is nothing but a collection. यहाँ पर किसी mRNA से obtain किए गए cDNA के collection को cDNA library कहा जाता है. So generally reverse transcriptase is utilized in RT-PCR, reverse transcription PCR. Normally initial जो PCR था DNA से amplification करने वाला PCR था. But due to the reverse transcriptase enzyme, you can convert RNA into double-stranded DNA and you can use this double-stranded DNA as a template for PCR. Okay, जैसे हमने discuss किया था, in generally RT-PCR का use कर आप किसी cell में particular RNA present है या नहीं है आप check कर सकते हो. By using this, you can find out a particular RNA in a sample. Or you can find out the quantity of that RNA by using a real-time PCR. जैसे RT-PCR reverse transcription के बाद आप RT-qPCR कर सकते हो. So real-time PCR या reverse transcription PCR में reverse transcriptase enzyme की जरूरत होती है. This is another application. Genetically modified organism बनाने के लिए जैसे आपने insulin का आपको production करना है bacteria में. Insulin का gene human से obtain किया गया. बट इंसुलिन का जो ह्यूमन में जीन है, नेचुरली जो इंसुलिन का जीन होता है ये इंट्रॉन्स के साथ होता है और बैक्टीरिया में इंट्रॉन्स नहीं होते हैं. और बैक्टीरिया में इंट्रॉन्स इंट्रोड्यूस भी किए गए, डायरेक्टली हम इस जीन को डायरेक्टली बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते, नॉट ऑब्टेन द ह्यूमन इंसुलिन, क्योंकि ह्यूमन के जो इंसुलिन जीन है इसके पास इंट्रॉन्स है जो बैक्टीरिया में नहीं होते हैं. फर्स्टली आप इंसुलिन जीन से जो ह्यूमन में बनने वाला इंसुलिन का एमआरएनए है आप mRNA obtain करेंगे. So you have to obtain the mRNA और इस mRNA से आप DNA बनाएंगे. It means you have to obtain the cDNA. अब हमें पता है कि naturally जो mature mRNA होता है इनमें सिर्फ exons होते हैं. So just to remove the introns from the eukaryotic genes or just to obtain the exons from the eukaryotic genes, eukaryotic genes में से exons obtain करने के लिए, introns remove करने के लिए, जो जस्ट कोडिंग पार्ट ऑब्टेन करने के लिए आप रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर सकते हो. नाउ दिस एग्जॉन हैविंग पार्ट इज अटैच्ड टू द वेक्टर एंड वेक्टर इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू द बैक्टीरिया और वेक्टर बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस करने के बाद जो भी एग्जॉन से बना हुआ जो पार्ट है इसका एक्सप्रेशन स्टार्ट होगा, इससे एमआरएनए बनना स्टार्ट होगा, इस एमआरएनए का ट्रांसलेशन होगा और इनसे बनने वाला जो प्रोटीन रहेगा ये इंसुलिन प्रोटीन बनेगा. बैक्टीरिया में आप डायरेक्टली यूकैरियोट के जीन्स इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते हो क्योंकि बैक्टीरिया में इंट्रॉन रिमूव करने वाली प्रोसेसिंग मशीनरी नहीं होती है. ओके, नॉर्मली. सो दैट्स व्हाई यू कैन नॉट डायरेक्टली यूज द जीन ऑफ बैक्टीरिया हो यूकैरियोटिक सेल्स. डायरेक्टली यू कैन नॉट इंट्रोड्यूस द जीन ऑफ यूकैरियोट इनटू द बैक्टीरिया. यू हैव टू ऑब्टेन cDNA फर्स्ट. सो जनरली cDNA ऑब्टेन करने के लिए या आपको cDNA लाइब्रेरी बनाने के लिए ऑप्टेन करना है या रियल टाइम पीसीआर के लिए ऑप्टेन करना है
या आपको माइक्रो डीएनए माइक्रो एरे करना है, या आपको जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाना है, इन सभी के लिए आपको रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की जरूरत होती है. ओके, सो देर आर दीज आर द एप्लीकेशंस ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम. रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के बहुत सारे अदर एप्लीकेशंस भी है. सो दिस इज अबाउट द रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम. नाउ लेट मी कंक्लूड द टुडेज लेक्चर. व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इन द टुडेज लेक्चर, इनिशियली वी डिस्कस्ड अबाउट डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम्स, जिसमें टेम्पलेट डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है. टेम्पलेट डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज जिसमें हमने दो एग्जांपल्स जो इंपॉर्टेंट है आरडीटी के लिए इसको डिस्कस किया है, टैग डीएनए पॉलीमरेज एंड क्लीनो फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज. उसके बाद हमने दूसरा जो टाइप था टेम्पलेट इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज. टेम्पलेट इंडिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज में हमने एक एग्जांपल डिस्कस किया है टीडीटी, और उसके बाद हमने एक आरएनए पॉलीमरेज जो यूनिक है पीएनपी के बारे में डिस्कस किया, और फाइनली हमने जो आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इस एंजाइम के बारे में डिस्कस किया है. सो दिस लेक्चर is about four different enzymes or five different enzymes, that is tag DNA polymerase, clinofragment, TDT, PNP and reverse transcriptase. So these are some of the important enzymes utilized in genetic engineering and recombinant DNA technology. So I will stop here. See you in the next lecture with a new topic. Most probably we will start the vectors utilized to obtain the genetic or genetically modified organisms for are utilized for cloning. So vectors ke bare mein aur remaining jo tools hai, generally alkaline phosphatase, polynucleotide kinase, inke bare mein aur DNA ligase ke bare mein hum next lecture mein discuss karenge. So see you in the next lecture. Thank you one and all.